GT Gujarat State Eligibility Test, ASRB NET 2 times, means Agricultural Scientist Recruitment Board. Is also achieved GATE examination with AIR 93.3 PR. So GATE means, you all of you know that, the Graduate Aptitude Test in Engineering. And now he is pursuing PhD. The title of his PhD work is Study of Anti-Leukemic Enzyme L asparaginase produced by local microbial isolates. His publication is 9th research paper, 5 book, and including Springer Nature in chapter 1. The name of the chapter is Innovations in Environmental Biotechnologies. His attempt, two minor project, research project, and others hobby and activities achieved. Then he's act as motivational speaker, life coach, and career guide. So now we have within our great personality, very enthusiastic personality, Kuldeep Lohana. On behalf of BAG, I request to deliberate his lecture on our topic. Welcome, sir. Namaskar. Thanks a lot, ma'am, and also to Dr. N.K. Patel, sir, that you all have thought that it is really very fruitful lecture. It was in, actually. And so once again, I am here to give my talk to the aspirants of the NET exam. And I would like also to say that I am alumni of the State MN Science College, Patan, as well as from where ma'am is also belonging, MN Virani Science College. I'm alumni of this. Fine. So without wasting my time, I'm going to indulge with the topic, and I'm also going to switch off my video to reduce the data consumption. Fine. So everybody can visualize the PowerPoint presentation easily. Fine. So, CSIR NET is, you can say, one of the most challenging exam for the life science students, not only life science students, for each and every science candidate, but it is very important as well to pursue your career in the field of science and particularly in research. Okay. Fine. So, why students are going in this particular direction? तो अगर मैं ये बताना चाहूँ कि अगर आपको scientifically excel होना है, particularly if you are residing in India and you want to develop your career in India, तो फिर आपके लिए CSIR NET exam एक important gateway बन सकता है. CSIR NET exam qualify करने के बाद बहुत सारे benefit तो होते ही हैं. सबसे बड़ा बेनिफिट तो यही है कि इंडिया में जितने भी, हमारे कंट्री में जितने भी रिसर्च इंस्टीट्यूट्स है, पर्टिकुलरली कैन से जो प्रीमियर रिसर्च इंस्टीट्यूट्स है, चाहे फिर वो CSIR के है, ICAR के है, ICMR के है, या कोई भी अदर गवर्निंग बॉडी के रिसर्च इंस्टीट्यूट्स है, उन सभी के दरवाजे स्टूडेंट्स के लिए ओपन हो जाते हैं. तो CSIR NET यहाँ पे हमें सबसे बड़ा हेल्प करता है. दूसरा, अगर कोई भी स्टूडेंट कैरियर डेवलपमेंट में सोच रहा है अपने आफ्टर मास्टर्स, तो कोई भी इंडस्ट्री ऐसी नहीं है विच इज डायरेक्टली गोइंग टू हैव नियर अबाउट 40,000 to 50,000 रुपीज पर मंथ एज अ स्टाइपेंड, और यू कैन से सैलरी इन टर्म्स ऑफ दैट. लेकिन CSIR JRF आपको ये भी दिलवा सकता है, मतलब आप अपने लाइफ को बैलेंस भी कर सकते हैं, नॉट ओनली यू आर इंडल्ग इन द रिसर्च, लेकिन साथ में अर्निंग भी हो सकता है, मतलब आप अपने कैरियर को बैलेंस कर सकते हैं. तो CSIR NET एग्जाम जो है उसमें आप क्या क्या ऑप्ट कर सकते हैं? तो CSIR NET एग्जाम में एक तो 3 categories है. आप अप्लाई कर सकते हैं JRF plus LS both
या तो फिर आप LS के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एज रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे है। तो अगर आप फ्रेशर है तो ऑब्वियसली यू आर सपोज टू क्लिक ऑन द बटन ऑफ योर CSIR नेट एप्लीकेशन फॉर्म फॉर JRF। अगर आप JRF अप्लाई कर रहे हैं, बहुत सारा मिथ है स्टूडेंट्स के माइंड में भी कि अगर हम JRF के लिए अप्लाई कर रहे हैं और अगर हमारा कट ऑफ JRF में नहीं आ रहा है तो फिर हम LS से भी जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। अगर आप JRF के लिए अप्लाई कर रहे हैं एंड सपोज आप JRF के कट ऑफ में नहीं आ रहे हैं तो एटलीस्ट आपको LS तो मिल सकता है अगर आप LS के कट ऑफ से ऊपर निकल रहे हैं। तो फ्रेशर्स जो है उनके लिए तो ये है अप टू द एज ऑफ 28 ये आप ऑप्ट कर सकते हैं फॉर द ओपन कैटेगरी स्टूडेंट्स। तो CSIR JRF आपको मिल सकता है, मतलब आपका जो स्टाइपेंड जनरेट होने वाला है, फंडिंग जनरेट होने वाला है वो पूरा CSIR देगा। दूसरा है UGC JRF, तो UGC इज द केयर टेकर ऑफ दैट पर्टिकुलर एस्पिरेंट। और अगर JRF नहीं है तो लेक्चररशिप थ्रू आउट द इंडिया आप क्वालिफाई हो जाते हैं। और एक ऐसा भी था अभी के यूनिवर्सिटीज में कंपलसरी PhD होगा, लेकिन वो क्लोज भी अब निकल चुका है। LS अगर आप CSIR क्वालिफाइड है, PhD नहीं है, PhD आप असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहले ऐसा था कि सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पार्ट तो अभी शुरू हो रहा है प्रेजेंटेशन का कि CSIR नेट का जब सिलेबस हम ओपन करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को वहीं पे थक जाते हैं कि कितना बड़ा सिलेबस खत्म कैसे होगा। इट इज ऑब्वियस कि आपको इसके लिए प्रिपरेशन जो है वो पहले से स्टार्ट करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि ओवरनाइट इसको खत्म कर सकते हैं, ओवरनाइट इसको खत्म कर सकते हैं। मैं ये नहीं मानूंगा कि हार्ड वर्क इज नेसेसरी। CSIR नेट एग्जाम अगर आपको क्वालिफाई करना है, स्मार्ट वर्क इज नेसेसरी। पीछे मत पड़ जाओ कि पूरा सिलेबस खत्म करना है, लेकिन क्या खत्म करना है पीछे मत पड़ जाओ कि पूरा सिलेबस खत्म करना है, लेकिन क्या खत्म करना है उसको मैं पूरे टॉक में मैं उसी के ऊपर एम्फेसाइज ज्यादा करूंगा। आपको क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, सो टोटल देयर आर 13 यूनिट्स एंड इट इज आल्सो सब डिवाइडेड इनटू 96 चैप्टर्स। तो इतना बड़ा सिलेबस है, 13 यूनिट्स अगर आप देखने जाओ तो वैसे एक MSc सेमेस्टर का सिलेबस इतना ही होता है, अराउंड इतना ही होता है, लेकिन चैप्टर्स जो है ना वो उसके बहुत ज्यादा है। चैप्टर्स अगर आप देखने जाओगे तो फिर लगेगा कि पूरा MSc सेम वन से लेके MSc सेमेस्टर 4 तक का पूरा सिलेबस कवर हो रहा है। और वही नहीं, क्योंकि मास्टर्स में हम स्पेशलाइजेशन में जाते हैं। स्पेशलाइजेशन में बॉटनी का स्टूडेंट बॉटनी के ऊपर एम्फेसाइज करता है, जूलॉजी का स्टूडेंट जूलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी वाले बायोटेक्नोलॉजी एंड अदर साइंसेस आल्सो। तो इसमें तो सब कुछ आने वाला है। इस 96 चैप्टर्स में लाइफ साइंस में जितने भी सब्जेक्ट्स है सभी के मास्टर डिग्रीज कवर है, आप ऐसा बोल सकते हैं। तो फिर ऑब्वियस है कि एक पर्सन जो बॉटनी में स्पेशलाइज्ड है वो जूलॉजी के स्पेशलाइजेशन वाले टॉपिक को कैसे कवर करेगा टू क्वालिफाई दिस एग्जाम। तो यही चैलेंजिंग है कि आपको सिलेक्ट क्या करना है, तो मैं उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करूंगा। और अगर आपके माइंड में कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं ड्यूरिंग दिस एंटायर टॉक, यू कैन राइट इट डाउन एंड बाद में आप मुझे एट द एंड ऑफ टॉक यू कैन आस्क। तो कहाँ से स्टार्ट करना है, तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट पॉइंट तो यही है कि आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम के जैसे इसको प्रिपेयर नहीं करना है, टू द पॉइंट रीडिंग करना पड़ेगा। मतलब एसेंस यू कैन से ईच एंड एवरी टॉपिक का जो फ्लेवर है उसको निचोड़ के रखना पड़ेगा, तब जाके आप एक बेस अपना प्रिपेयर कर सकते। दूसरा एक ये भी चलता है, रेफरेंसेस के अलावा हम पढ़ते बहुत सारे हैंड रिटन नोट्स अपने सीनियर्स के, टीचर्स के, फैकल्टीज और कहाँ कहाँ से हम लेके आते हैं,
एज वेल एज वेबसाइट से हम कुछ डाउनलोड कर लेते हैं, और कोविड के बाद तो अब हैंड नोट्स भी पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हो चुके हैं। लेकिन डियर एस्पिरेंट्स, यहाँ पे मैं आपको कोट करना चाहूँगा कि अगर आपको ये एग्जाम क्वालिफाई करनी है, स्टिक टू द रेफरेंसेस ओनली। आपको कोई लिथो हेल्प नहीं करने वाला है, आपको कोई हैंड रिटन मटेरियल हेल्प नहीं करने वाला है, कुछ भी नहीं हेल्प करेगा। वो सिर्फ आपको एक ऐसा फीलिंग देगी कि बहुत सारा सिलेबस मेरा कवर हो रहा है, लेकिन वो आपको हेल्प नहीं करेंगे। दूसरा है, इतना हो जाने के बाद आप जिस भी रेफरेंसेस में से पढ़ रहे हैं, जिस भी रेफरेंसेस में से, यहाँ पे मैं बताऊंगा कि कौन सा टॉपिक कौन से रेफरेंस से आपको पढ़ना है। तो डेटा या एनालिसिस शीट्स आपको प्रिपेयर करने पड़ेंगे। ये शीट्स चार्ट्स हो सकते हैं, डायग्रामेटिक फॉर्म में हो सकते हैं, टेबल फॉर्मेट में हो सकते हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट पार्ट यही है, एक बार थरो रीडिंग करने के बाद बार बार उस पैराग्राफ को, उसी पेज को रिपीटेडली नहीं पढ़ना है, लेकिन उसमें जो मैंने पहले बताया कि जो फ्लेवर है उसको निकाल दो, और उस फ्लेवर को कहीं पर आप अपने राइटिंग में या किसी भी फॉर्म में, उसको टाइपिंग फॉर्म में कुछ भी करके आप उसको रेडी कर दो। मीन्स यू आर सपोज टू प्रिपेयर योर रेडी रेकनर, लास्ट मिनट रिविजन जैसा आपको कुछ इसमें से बनाना पड़ेगा। देन टोटल 13 यूनिट्स मैंने बताया, उसमें से आपके जो स्ट्रेंथ है ऐसे 8 यूनिट्स आपको मिनिमम निकालने पड़ेंगे, मिनिमम 8 यूनिट्स। ओके, 13 यूनिट कंप्लीट करने की कोई जरूरत नहीं है, 8 यूनिट्स आपके जो स्ट्रेंथ है उसको आप आइडेंटिफाई करो और उसी के ऊपर पूरा फोकस करो। मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि बाकी के 5 यूनिट में से नहीं पढ़ना है, लेकिन ये 8 यूनिट मैं ऐसे बता रहा हूँ कि जिसमें से कुछ भी पूछा जाए आपको आना चाहिए। बस अगर ये हो गया तो ऑटोमेटिकली आपका एग्जाम तो क्वालिफाई हो ही जाएगा, ये मैं श्योरिटी दे सकता हूँ। अगर इतना हो जाता है, नाउ यू आर वेरी मच प्रिपेयर्ड फॉर योर एग्जाम। पेपर पैटर्न क्या रहता है, तो 3 फॉर्मेट में है। यहाँ पे पहले हम यूनिट्स की बात कर लेते, उसके बाद पेपर पैटर्न पे जाएंगे। तो सबसे पहला यूनिट जो है दैट इज डीलिंग विद बायोकेमिस्ट्री पार्ट, उसमें मैंने पहले ही बताया चैप्टर्स तो बहुत सारे हैं, 5 to 8 चैप्टर्स एक एक यूनिट के अंदर है, जिसको नंबरिंग दिया हुआ है, ABCD इस फॉर्म में दिया हुआ है। तो पढ़ना तो हमें सब कुछ है, लेकिन यहाँ पे मैं जिसके ऊपर एम्फेसाइज करना है सबसे ज्यादा, वो टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ। तो बायोकेमिस्ट्री वाला जो अपना यूनिट है, उसमें पार्ट डी जो है दैट इज डीलिंग विद pH, बफर एंड थर्मोडायनामिक्स, जो आपका पेपर रहेगा उसमें पार्ट बी में यहां से क्वेश्चन हर बार आता है, एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो आपको मिल जाएगा। कहां से पढ़ना है, तो लेनिंजर बायोकेमिस्ट्री एंड वाइट एंड वाइट, ये दोनों बहुत फेमस बुक्स है, इसमें से पढ़िए। बहुत बार लेनिंजर हाथ में लेते स्टूडेंट्स लगता है कि भाई इतना बड़ा ग्रंथ कैसे पढ़ा जाएगा, तो पूरा लेनिंजर नहीं पढ़ना है डियर फ्रेंड्स, आपको मैं जो बता रहा हूँ वही उसमें से पढ़ना है, और पूरा लेनिंजर का वो पेज भी पढ़ने की जरूरत नहीं है कि जिसमें पीएच के बारे में एक्सप्लेन किया हुआ है। ओके, आप उसमें से देखिए कि यहाँ से डेटा फॉर्म के क्वेश्चन कौन कौन से है, जहाँ क्वेरीज जनरेट हो सकती है, ऐसे स्टेटमेंट कौन कौन से है, बस उसी को आप अंडरलाइन करिए और उसी के ऊपर फोकस करिए। पार्ट ई जो है, वहां पे आपको ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म के बारे में पढ़ना है, वो भी लेनिंजर से ही पढ़ना है। ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म एनिमल्स में भी और एज वेल एज प्लांट्स में से भी, मतलब ग्लाइकोलिसिस, TCA साइकिल, हेक्सोफॉस्फेट शंट, एज वेल एज ग्लूकोनियोजेनेसिस के जो पार्ट्स है वो आपको यहाँ पे पढ़ना है। पार्ट एफ जो है उसमें एंजाइम काइनेटिक्स, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, मतलब यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया तो लाइफ साइंस का पेपर नहीं निकलता है। तो एंजाइम काइनेटिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, उसको भी आप लेनिंजर से पढ़िए, बड़ा अच्छे से उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। एंजाइम काइनेटिक्स में काइनेटिक प्रॉपर्टीज तो पढ़ने ही है आपको, फैक्टर्स अफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी एज वेल एज इनहिबिशन ऑफ द एंजाइम एक्टिविटी, इसके बारे में आपको अच्छे से डील करना पड़ेगा। यहाँ से क्वेश्चन पार्ट बी में भी आने के चांसेस है एज वेल एज पार्ट सी में भी आने के चांसेस है, मतलब जो आपके रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन आते हैं उसमें भी यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं बायोकेमिस्ट्री पार्ट में, इतना फोकस करने की जरूरत है। देन यूनिट 2 व्हिच इज सेल बायोलॉजी, उसमें
ये तीन टॉपिक जो आपको दिख रहे हैं आपके स्क्रीन पे, उसके ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करिए, मेम्ब्रेन ट्रांसफर, एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन, पैसिव ट्रांसपोर्टेशन, ऑस्मोसिस, रिवर्स ऑस्मोसिस, मेम्ब्रेन के जो भी फंक्शंस है उसके बारे में, लेनिंजर से ही अगेन इसको पढ़ना है, ओपेरोन कंसेप्ट। ओपेरोन कंसेप्ट ये फिक्स है, एक क्वेश्चन तो आपका 4 मार्क वाले में बनता ही है, ओपेरोन का रेगुलेशन। ओपेरोन कोई भी हो सकता है, लेकोपेरोन भी हो सकता है, एरेबिनोस हो सकता है, ट्रिपोपेरोन हो सकता है, कोई भी ओपेरोन हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन आएगा ये मान लो कि कंपलसरी जैसा बन चुका है। लॉडिश जो बुक है उसमें भी है, और एक बुक है जेनेटिक्स बाय पियर्स, ये बुक भी आपको इसमें बहुत हेल्प करेगी। जहां पे मैं 2 बुक्स बता रहा हूं वहां पे आप आपकी चॉइस से, आपको जिसकी लैंग्वेज इजी लग रही है उस बुक पे आप फोकस कर सकते हैं, नॉट एन इश्यू। सेल बायोलॉजी, ब्रूस अल्बर्ट्स, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ऑफ द सेल। सेल बायोलॉजी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट यही बुक है, सेल साइकिल आपको उसमें से पढ़ना है। सेल साइकिल में ये मत मानिए कि आपको ये पूछा जाएगा G1S G2M फेज में क्या होता है, M फेज में माइटोसिस मियोसिस के सब फेजेस जो है, लेकिन उसके रेगुलेशन के ऊपर भी आपको फोकस करना पड़ेगा, मतलब CDKs एंड साइक्लिन्स, कौन से फेज में कौन सा साइक्लिन एक्ट करता है, कौन सा CDK उसको रेगुलेट करता है, उसके बारे में आपको फोकस करना पड़ेगा। ये क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, अगर आप लकी हैं तो बहुत सिली क्वेश्चन भी बन सकता है कि भाई मियोसिस प्रोफेज 1 से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, जो 5 सब फेजेस है उसमें से भी, तो डिपेंड्स। यहाँ आपको नंबर ऑफ द सेल्स भी पूछ सकते हैं, कैलकुलेटिव क्वेश्चन अगर आपको कुछ देना है डेटा फॉर्म में, तो ऐसा भी यहाँ से पॉसिबल होता है, बहुत बार ऐसे क्वेश्चन देखे गए हैं। यूनिट नंबर 3 विच इज डीलिंग विद मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, तो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में आपको पढ़ना है DNA रेप्लिकेशन, DNA डैमेज, DNA रिपेयर, फिर आपको पढ़ना है जीन रेगुलेशन। जीन रेगुलेशन में एक ओपेरोन कंसेप्ट ऑलरेडी आगे आ चुका है, लेकिन उसके अलावा एक रेगुलेशन के जो मैकेनिज्म्स हैं उसके बारे में आपको पढ़ना है, जेनेटिक कोड एंड पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन, मतलब ट्रांसलेशन हो जाने के बाद जो प्रोसेसेस हो रहे हैं एक न्यू पॉलीपेप्टाइड चेन के साथ, उसके बारे में आपको पढ़ना है, उसमें कौन कौन से ऑर्गेनल्स डील करते हैं उसके बारे में भी क्वेश्चन बन सकता है। ये पूरा यूनिट आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे मैं मेंशन करूंगा 2 बुक्स आपको कंपलसरी यूज करना है एटलीस्ट, एक तो लेनिंजर यूज करो, दूसरा टी ए ब्राउन, या तो फिर वॉटसन को यूज करो। आई विल प्रिफर लेनिंजर एंड वॉटसन। टी ए ब्राउन एक बहुत बढ़िया बुक है जो आपको रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन में हेल्प कर सकता है। वॉटसन और लेनिंजर DNA रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन में इसलिए यूज करना है, लगता है दोनों में चैप्टर का टाइटल वही है DNA रेप्लिकेशन, वॉटसन में भी है, DNA रेप्लिकेशन लेनिंजर में भी है, तो फिर एक में से पढ़े तो चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। लेनिंजर में बायोकेमिस्ट्री पर्सपेक्टिव से DNA रेप्लिकेशन बताया हुआ है, और वॉटसन में मॉलिकुलर बायोलॉजी के पर्सपेक्टिव से रेप्लिकेशन बताया है, तो दोनों में बहुत सारे पॉइंट्स मिसिंग है। आप इन दोनों को क्लब करोगे तब जाके पूरा रेप्लिकेशन आपके एग्जाम के लिए खत्म होगा, तो ये आपको करना पड़ेगा एटलीस्ट रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन, इन 3 बेसिक प्रोसेसेस जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल डॉग्मा ऑफ लाइफ, उसके लिए इम्पोर्टेंट है। हाँ, इसके रिगार्डिंग, इसमें से पढ़ने के बाद जो क्वेश्चंस है, प्रॉब्लम्स है इसके रिलेटेड, वो अगर आपको डील करने हैं, आपको स्टडी करने हैं, तो यू कैन गो विद द टी ए ब्राउन। ये जीनोम बाय टी ए ब्राउन करके बुक है, ये बहुत अच्छी बुक है। आफ्टर एंड ऑफ द एवरी चैप्टर, एट द एंड ऑफ एवरी चैप्टर, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, रिसर्च क्वेरीज वहां पे दिए हुए हैं, जो आपके रिसर्च वाले पार्ट में उसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यूनिट नंबर 4, उसमें सेल कम्युनिकेशन एंड सेल सिग्नलिंग है, इसको 2 पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, एक है सेल कम्युनिकेशन वाला पार्ट और दूसरा है इम्यूनोलॉजी वाला पार्ट। सेल कम्युनिकेशन पार्ट में हम कैंसर एंड एपोप्टोसिस को भी कंसीडर करेंगे, और उसमें क्या क्या आपको पढ़ना है, तो सिग्नलिंग पाथवेज आपको पढ़ने हैं, टाइप्स ऑफ रिसेप्टर्स आपको पढ़ने हैं, एपोप्टोसिस का जो पूरा मैकेनिज्म है उसके बारे में आपको पढ़ना है, एज वेल एज कैंसर का जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी है और उसके जो पाथवेज है उसके बारे में आपको पढ़ना है। लेकिन सबसे ज्यादा आपको फोकस इस पार्ट में आपको करना है, सिग्नलिंग पाथवेज,
ये सबसे बेस्ट आपको मिलेगा ब्रूस अल्बर्ट्स में से, ब्रूस अल्बर्ट द सेल करके जो बुक है सबसे बेस्ट उसे में दिया हुआ है। और अगर आप उसमें जो कंसेप्ट दिए गए हैं उसको आप अच्छे से ग्रैप कर लेते हैं तो सिग्नलिंग रिलेटेड क्वेश्चंस, और ये मस्ट क्वेश्चन है, मतलब यहाँ से ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं कि ये क्वेश्चन तो पूछे ही जाएंगे। इसी तरह से इम्यूनोलॉजी का जो पार्ट है, इम्यूनोलॉजी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है पूरा, और उसमें क्यूबी करके जो बुक है वो जब पढ़ने बैठते हैं तो ऐसा लगता है कि ये पूरी बुक खत्म करनी पड़ेगी, तब जाके हमारा नेट क्वालिफाई हो सकता है, क्योंकि वो बुक ऐसी है, इट इज जस्ट लाइक वेल डेप्थ, मतलब आप ऐसा मान सकते हैं जितना उसमें अंदर जाओगे उतना आपको वो अंदर ब्लैक होल के जैसा है, लेकिन ऐसा उसमें फंसना नहीं है। आपको क्या करना है तो बी सेल टी सेल रिसेप्टर्स के बारे में वहां से अच्छे से पढ़ लीजिए, ऑटो इम्यूनिटी वाला जो चैप्टर है उसको अच्छे से प्रिपेयर करिए, हाइपर सेंसिटिव वाला जो टॉपिक है उसको क्लियर करिए अच्छे से। हाइपर सेंसिटिविटी से एक क्वेश्चन तो आता ही है, टाइप 1 2 3 4, 3 ह्यूमरल टाइप और 1 डिलेड टाइप हाइपर सेंसिटिविटी, इन 4 में से कुछ तो पूछा जाएगा ये पक्का है। और उसी तरह से एंटीजन एंटीबॉडी रिलेटेड जो 2 चैप्टर्स है क्यूबी में वो, और एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन का जो चैप्टर है वो, इसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इम्यूनोलॉजी का एक और पार्ट आगे भी एक यूनिट के अंदर आने वाला है, उसमें भी इस बेसिक नॉलेज की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। तो डियर फ्रेंड्स, इसमें सेल कम्युनिकेशन वाला पोर्शन आपको पढ़ना है ब्रूस अल्बर्ट से, इम्यूनोलॉजी आपको पढ़ना है क्यूबी से। ओके, फाइव, यूनिट नंबर 5 विच इज डीलिंग विद डेवलपमेंटल बायोलॉजी ऑफ एनिमल्स एज वेल एज प्लांट्स। तो ये क्या हो जाता है, एकदम स्पेसिफिक हो जाता है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, जैसे बॉटनी के स्टूडेंट्स है तो वो प्लांट्स का तो अच्छे से डील कर सकते हैं, लेकिन एनिमल का एक प्रॉब्लम हो जाता है उनके लिए डेवलपमेंट। उसी तरह से अगर माइक्रोबायोलॉजी का स्टूडेंट है तो उसके लिए तो ये सब कुछ नया हो जाएगा, क्योंकि उसने उतनी डेप्थ में इन टॉपिक्स को नहीं पढ़ा है, और बायोटेक्नोलॉजी वाला है तब भी उसके लिए यही प्रॉब्लम होता है। तो एक ये यूनिट है कि जिसमें एक सेपरेशन आता है, मतलब मैंने जो बताया ना 8 यूनिट आपके आइडेंटिफाई करने हैं, तो देखो इसमें एक आइडेंटिफिकेशन का, मतलब आपको इसको सेलेक्ट करना नहीं करना, इट इज अप टू यू, आपका स्ट्रेंथ क्या है उसको देख के इसको आप प्रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई इसको प्रिपेयर करना भी चाहता है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ नहीं करना है, लेकिन आपकी स्ट्रेंथ देखो, अगर आप प्लांट बायोलॉजिस्ट है तो आप प्लांट के रिलेटेड उसके रिगार्डिंग पढ़ लीजिए, एनिमल के ऊपर आप पढ़ रहे हैं मतलब जूलॉजी के स्टूडेंट्स है तो एनिमल रिलेटेड पढ़ लीजिए, फाइन। तो इसमें आपको फोकस किसके ऊपर करना है, क्योंकि जब भी हम डेवलपमेंट पढ़ते हैं तो इट इज नॉट सो इजी, भले ही हम एंजियोस्पर्म का डेवलपमेंट, डबल फर्टिलाइजेशन, ट्रिपल फ्यूजन ये सब बोल देते हैं, लेकिन अगर डेप्थ में पढ़ने जाओगे तो फिर वो वहीं पे प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं। उसी तरह से ह्यूमन डेवलपमेंट का भी इसी यूनिट में कवर होता है, तो एंटायर पीरियड ऑफ गेस्टेशन, उसमें फीटस का डेवलपमेंट और उसके बारे में, तो वो इतना डिटेलिंग में अगर आप जाओगे तो उसमें क्वेश्चन ये नहीं पूछेंगे कि भाई ह्यूमन डेवलपमेंट में 5th मंथ में क्या डेवलप होता है, अगर आ गया तो यू आर लकी, लेकिन ये पूछते हैं कि भाई लिम्ब डेवलपमेंट करने के लिए कौन से जीन्स ऑनसेट होते हैं, तो ऐसा क्वेश्चन आता है। अब इतने सारे जीन्स, उतने बहुत सारे डेवलपमेंट्स, और उसमें एक जीन आपको पर्टिकुलरली याद रखना पड़ेगा कि भाई लिम्ब डेवलपमेंट के लिए ये वाला जीन काम करता है। ओके, तो ये बहुत स्पेसिफिक हो जाता है, लेकिन अगर आप पार्ट बी के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो फिर यू आर सपोज टू गो विथ गैमेटोजेनेसिस, फर्टिलाइजेशन, एम्ब्रियोजेनेसिस, ओके, इसके बारे में आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा, जैसे आइसोगैमस, एनिसोगैमस, ओगैमस, ये कंडीशंस एज वेल एज गैमेटोजेनेसिस के एंटायर प्रोसेस। प्लांट के ऊपर प्रिपेयर कर रहे हैं तो टाइप्स ऑफ द पोलिनेशन, डिफरेंट वेज ऑफ पोलिनेशन, इसके बारे में आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा, और एम्ब्रियोजेनेसिस के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको देखने पड़ेंगे। कौन सी बुक आप इसके लिए यूज कर सकते हैं, तो डेवलपमेंटल बायोलॉजी बाय गिलबर्ट, ये एक इम्पोर्टेंट बुक है, इजी गोइंग वे में इसमें बताया हुआ है, इजी गोइंग, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपके यूनिवर्सिटी टेक्स्ट बुक के जैसा इजी गोइंग होगा इसमें, लेकिन एक अच्छा बुक है जिसमें से आप इतना नॉलेज गेन कर सकते हैं कि जो टॉपिक आप प्रिपेयर करना चाहते हैं वो यहाँ से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं।
देन यूनिट नंबर 6 and 7 इट इज डीलिंग विद सिस्टम फिजियोलॉजी. तो यूनिट नंबर 6 है आपका प्लांट्स का फिजियोलॉजी और यूनिट नंबर 7 है एनिमल फिजियोलॉजी. तो प्लांट फिजियोलॉजी में बहुत सारे टॉपिक दिए हुए हैं लेकिन आपको एम्फेसिस किसके ऊपर करना है तो फोटोसिंथेसिस का पूरा जो मैकेनिज्म है उसके ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करिए. लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, C3 साइकिल उसमें आ गया, C4 साइकिल आ गया, कैम आ गया, गैसोरिनेस एसिड मेटाबॉलिज्म उसमें आ गया, फोटो रेस्पिरेशन का कंसेप्ट आ गया. इसमें जितने भी पाथवेज है उसमें जो इंटरमीडिएट्स है, सबस्ट्रेट्स है, प्रोडक्ट्स है, कौन सा एंजाइम काम कर रहा है, इसको आपको स्टडी करना पड़ेगा. अगर आप फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं प्लांट के बारे में तो यू आर सपोज टू ऑल्सो डील विथ फोटो पीरियडिज्म, वर्नलाइजेशन एंड ऑल दिस थिंग्स एज वेल एज प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स. इन जनरल हम उसको हार्मोन्स बोलते हैं, प्लांट हार्मोन्स, लेकिन मोर करेक्ट टर्म इज प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स. तो उसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है. 5 hormones, 5 growth regulators जो दिए हुए हैं वो, एज वेल एज नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म जिसमें पूरा नाइट्रोजन फिक्सेशन का पॉइंट भी आ जाता है, वो भी आपको अच्छे से डील करना पड़ेगा. नाइट्रोजन फिक्सेशन या नाइट्रोजन साइकिल, वो नाइट्रोजन साइकिल एक्चुअली एनवायरमेंट वाले पोर्शन में आएगा, लेकिन उसमें कौन कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी डील कर रहे हैं, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म किस प्लांट के साथ एसोसिएशन में एज अ सिम्बायंट, वो भी आपको इसमें से अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा. ये छोटे छोटे पॉइंट है लेकिन ऐसे क्वेश्चन आते हैं. एनिमल फिजियोलॉजी की जब हम बात करते हैं तो है तो बहुत बड़ा, लेकिन उसमें भी आपको फोकस करना है एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर, ब्लड एंड इट्स कंपोनेंट्स, एज वेल एज रिप्रोडक्टिव सिस्टम, पर्टिकुलरली ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर आपको ज्यादा फोकस करना पड़ेगा. एंडोक्राइन सिस्टम में हॉर्मोन्स रिलेटेड क्वेश्चन आते ही हैं, इट इज कंपल्सरी. मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि CSIR ने ऐसा कोई नोटिफिकेशन दिया है कंपल्सरी, इसलिए कि इतने सालों में मैंने एक भी पेपर नहीं देखा जिसमें एंडोक्राइन सिस्टम से क्वेश्चन नहीं आया. दो तरह के क्वेश्चन आते हैं, एक रेगुलेटिव और एक डायरेक्ट हार्मोन एक्शन के बारे में, या तो फिर डिसऑर्डर्स रिलेटेड टू हार्मोन डेफिशिएंसी या टॉक्सिसिटी उसके रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं. और जो रिसर्च बेस्ड क्वेश्चंस है वहां पे फीमेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स के बारे में क्वेश्चन बहुत बार आते हैं. फीमेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स में एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का साइक्लिंग मैकेनिज्म जो है उसके ऊपर क्वेश्चन यहाँ से बहुत बार बनते हैं. तो दो तरह के क्वेश्चंस यहाँ से डील हो सकते हैं. इसी तरह से रिप्रोडक्टिव उसको कंबाइन भी कर सकते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और उसके कॉन्टेक्स्ट में रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स, इस तरह से भी क्वेश्चन क्लब करके भी पूछ सकते हैं. अब इसका ये इतना वास्ट है टॉपिक, मतलब ये यूनिट, दोनों यूनिट प्लांट्स एंड एनिमल फिजियोलॉजी, तो इतना डिटेलिंग आप अगर करने जाओगे तो आपके पास तो पूरा यू कैन से मास्टर्स इन बॉटनी और मास्टर्स इन एनिमल्स या जूलॉजी यू कैन से उसमें आ जाएंगे. तो इतना डिटेलिंग की कहाँ से पढ़ेंगे, तो इतना डिटेलिंग में नहीं जाना है. जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए उसके ऊपर फोकस करिए. और मजे की बात ये है कि CBSE एंड इंटरनेशनल बोर्ड के जो टेक्स्ट बुक्स आते हैं उसको सपोर्ट करने के लिए जो रेफरेंसेस पब्लिश होते हैं, ऐसे रेफरेंसेस में से भी आप ये दो यूनिट अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं जो आपको हेल्प कर सकते हैं इन योर नीट एग्जाम. तो ऐसे दो बुक्स है, एक है बायोलॉजी बाय रावन और दूसरा है बायोलॉजी बाय कैंपबेल एंड फ्रीस. ये दो बुक है जो अच्छे से आपको इस टॉपिक में स्कोर करवा सकते हैं. ओके, और अगर आप बॉटनी या जूलॉजी के स्टूडेंट है तो आपको इससे ज्यादा ही नॉलेज होगा जितना आप कैंपबेल एंड फ्रीस या रावन से पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी एक रेडी रेकनर के जैसे दोनों रेफरेंस आपको सपोर्ट कर सकते हैं. इसी तरह से यूनिट नंबर 8 विच इज डीलिंग विद जेनेटिक्स, और जेनेटिक्स में भी बहुत बड़ा यूनिट है लेकिन उसमें आपको प्रिपेयर किसके ऊपर करना है, तो एक तो आपको स्टडी करना है मेंडेलियन प्रिंसिपल्स, डिसऑर्डर्स, जेनेटिक डिसऑर्डर्स, प्रोबेबिलिटी इन जेनेटिक्स, मतलब कोई ऑटो यू कैन से कोई एक्स लिंक रिसेसिव डिजीज है या ऑटोजोम लिंक रिसेसिव डिजीज है, तो अगर पेरेंट्स में एक को है और उस पेरेंट के या उस कपल के 3 बच्चे हैं तो उसमें से कितने बच्चों को ये डिजीज हो सकता है, ऐसे प्रोबेबिलिटी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं. तो ये भी एक इम्पोर्टेंट है.
तो डिसऑर्डर्स आपको स्टडी करना है, प्रोबेबिलिटी जेनेटिक्स में आपको देखनी पड़ेगी, और म्यूटेशन रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ से बहुत बार पूछे जाते हैं। म्यूटेशन में बहुत बार स्पेसिफिक भी हो जाता है, उसको आप थोड़ा मतलब इतना सीरियसली मत लेना, क्योंकि बहुत बार हम पिन पॉइंट नहीं कर सकते आंसर को और गलत हो जाता है। म्यूटेशन का बेसिक कंसेप्ट हमें पता है, लेकिन अगर आपको स्पेसिफिकली ऐसा पूछा जाए कि सॉक्स जीन में कौन से न्यूक्लियोटाइड पे म्यूटेशन हुआ तो लिम्ब डेवलप नहीं होंगे, तो ये सबके बस की बात नहीं। अब जो डेवलपमेंटल बायोलॉजी में भी मॉलिक्यूलर लेवल पे काम कर रहा है उसको शायद पता होगा, इतने सारे जीन्स के म्यूटेशंस के बारे में आप कैसे बता सकते हैं। लेकिन जो कॉमन है, से फॉर एग्जांपल थैलेसेमिया के बारे में आप बोल सकते हैं, सिकल सेल एनीमिया का आपको पता हो सकता है, ऐसे और भी कुछ जो म्यूटेशंस है उसके बारे में आप, जो कॉमन है, जो हम रूटीन में जिसको पढ़ते हैं या सुनते हैं, ऐसे अगर पूछे जाते हैं तो यू कैन डील विद। लेकिन बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो उसमें लालच में मत फंसना। उसी तरह से पॉपुलेशन जेनेटिक्स, हार्डी वेनबर्ग इक्वेशन, इसके बारे में भी क्वेश्चन आते हैं। पॉपुलेशन डायनामिक्स आपको उसमें पूछा जाता है, जीन फ्लो पूछा जाता है, अलील फ्रीक्वेंसी पूछी जाती है, जीन फ्रीक्वेंसी पूछी जाती है, फिनोटाइपिक फ्रीक्वेंसीज पूछी जाती है। बहुत इजी इजी इक्वेशंस है, लेकिन आपको डील करना आना चाहिए कि हार्डी वेनबर्ग इक्वेशन को किस तरह से यूटिलाइज करना है वहां पे, वो एक इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसी तरह से पेडिग्री एनालिसिस भी जो है वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पेडिग्री एनालिसिस में जो 5 डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेडिग्री है, ऑटोसोम, ऑटोसोमल रिसेसिव, ऑटोसोमल डोमिनेंट, एक्सलिंग डोमिनेंट, एक्सलिंग रिसेसिव एंड वाइलिंग डिसऑर्डर्स, तो ये पेडिग्री एनालिसिस के चार्ट, मतलब कोई भी पेपर उठा लो आपको एक पेडिग्री चार्ट तो मिलेगा ही, ये पक्का है, उसको सॉल्व करना है। ये कौन सी पेडिग्री है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है इन 5 में से, एज वेल एज कौन सा पर्सन इस पूरे फैमिली चार्ट में है जहाँ से डिजीज का ऑनसेट हुआ है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, या इन द नेक्स्ट जनरेशन कौन से नंबर के चाइल्ड को ये डिजीज हो सकता है, ऐसा क्वेश्चन भी आता है। ओके, तो 3-4 तरह के क्वेश्चन, उससे ज्यादा कुछ नहीं पूछ सकते इसमें, लेकिन काम एक ही करना है, आंसर देने का तरीका बदल जाएगा सर। तो आपको बेसिक कंसेप्ट्स आपको प्रिपेयर करने पड़ेंगे, पेडिग्री को आइडेंटिफाई करने के कुछ की पॉइंट्स होते हैं, वो आप समझ लीजिए तो हो गया आपका काम। इसी तरह से मॉर्गन का जो जेनेटिक्स है, दैट इज लिंकेज मैपिंग, कौन से जीन्स एक ही क्रोमोसोम पे है, कितना डिस्टेंस है दो जीन्स के बीच में, मॉर्गन यूनिट्स कितने हैं, कितने परसेंट रिकॉम्बिनेशन होगा, ऐसा एक क्वेश्चन पक्का आता है हर बार। ओके, तो इसको भी आप सीरियसली लीजिए। और लास्ट में माइक्रोबियल जेनेटिक्स के बारे में भी पूछा जाता है। माइक्रोबियल जेनेटिक्स में जनरली माइक्रोबियल जीन ट्रांसफर मैकेनिज्म, मतलब कॉन्जुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, इसके बारे में क्वेश्चन आते हैं। सबसे बेस्ट बुक अभी तक अगर मुझे कोई लगी है इस यूनिट के लिए, तो दैट इज जेनेटिक्स बाय पियर्स, इजी गोइंग, सभी चैप्टर्स में इन बिटवीन द डिस्कशन सॉल्व किए हुए प्रॉब्लम्स दिए हुए हैं, तो आपको एक अच्छा मेथड भी पता चल सकता है कि जेनेटिक के अगर प्रॉब्लम पूछे जाते हैं तो उसको सॉल्व करने के लिए कौन कौन से लॉजिक अप्लाई करना है। और एट द एंड ऑफ द चैप्टर आपको कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स वर्कआउट करने के लिए भी दिए गए हैं, तो आपका जेनेटिक का एक जो एक फ्लेवर है वो आप पुस्तक कर सकते हैं, और अच्छे खासे क्वेश्चंस आते हैं जेनेटिक्स में से। यूनिट नंबर 9, डाइवर्सिटी ऑफ लाइफ, तो उसमें आपको हमारे कंट्री का एनवायरमेंट, उसके बारे में सबसे ज्यादा देखना पड़ेगा, ह्यूमन पैरासाइट्स के बारे में डिस्कस करना पड़ेगा, एनिमल्स, क्रॉप्स कौन कौन से है, इंडिया में कितने स्पीसीज है उसके बारे में, कंजर्वेशन, एक्सीटू इनसीटू कंजर्वेशन मैकेनिज्म्स के बारे में, और सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है IUCN का डेटा, IUCN डेटा के ऊपर भी आपको फोकस करना पड़ेगा। कौन से बुक्स आपको सपोर्ट कर सकते हैं, तो PD शर्मा एंड ऑडम, ये आपको इसमें हेल्प कर सकते हैं। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि ये हमारा एक सब्सिडरी पेपर हो जाता है, जब भी हम मास्टर्स में होते हैं, या कुछ एनवायरमेंट के जो स्टूडेंट्स हैं उसके लिए मेन पेपर होता है, उनके लिए तो शायद इजी हो जाता है। लेकिन अब मान लो कि इंडिया में इतने सारे स्पीसीज है ऑफ एनिमल सपोज, तो सभी एनिमल का साइंटिफिक नाम थोड़ी ना मुझे पता होगा, तो बहुत बार स्टूडेंट ये भी गलती करते हैं कि ये रट्टा मारने बैठ जाते हैं कि भाई देखो इतने इतने क्वेश्चन पास्ट में पूछे गए, तो छोड़ दो उसको, आपको चॉइस इतने सारे मिले हुए हैं तो छोड़ दो। हाँ, अगर आप उसी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो दैट इज जैकपॉट फॉर यू, कि भाई हाँ आपको मिल गया कि भाई आपके स्टेट का ही एनिमल है, उसका साइंटिफिक नेम आपके लिए तो इजी है। लेकिन अब गुजरात का है और मेघालय का कोई वहीं का स्पेसिफिक एनिमल है एंडेमिक,
और उसी का साइंटिफिक नेम आपको पूछ लिया तो आप कैसे नाम बताओ। तो इतने सारे स्पीसीज के नाम याद रखना पॉसिबल नहीं है। ओके, तो बहुत बार क्या करते हैं फिर, जस्ट लाइक शेयर मार्केट, हम किसी के ऊपर भी बैट लगा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए। यूनिट नंबर 10, दैट इज डीलिंग विद इकोलॉजी, अगेन द सेम बुक्स विल बी देयर, रावन, ऑटम, कैंपबेल एंड रीस, ये तीन बुक आपको हेल्प कर सकते हैं। इकोलॉजी में आपको फोकस करना है आर एंड के सिलेक्टिव स्पीसीज के ऊपर, ग्रोथ पैटर्न्स एंड ग्राफ, मतलब लॉजिस्टिक ग्रोथ, जे शेप कर्व, सिग्मोइड कर्व का ग्रोथ, एरिथमेटिक ग्रोथ, ये सारा क्वेश्चन यहाँ से आता है। स्पीसीज इंट्रैक्शन वेरी इंपॉर्टेंट, अलग अलग तरह के स्पीसीज इंट्रैक्शन के बारे में भी क्वेश्चन आते हैं, उसमें म्यूचुअलिज्म, कमेंजालिज्म, एमेंजालिज्म, प्रे प्रेडेटर रिलेशनशिप, पैरासिटिज्म, ब्रूड पैरासिटिज्म, सो ऑन, के बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। तो मैच द फॉलोइंग टाइप का भी क्वेश्चन आने के चांसेस यहाँ से रहते हैं, एज वेल एज न्यूट्रिएंट साइकिलिंग, मतलब पहले ही मैंने बताया नाइट्रोजन साइकिल, कार्बन साइकिल, फॉस्फोरस साइकिल, सल्फर साइकिल, ये बहुत कॉमन रहते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अगर आता है तो दैट इज डीलिंग विद नाइट्रोजन साइकिल। ओके, उसके ऊपर आपको अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए। उसी तरह से एबायोटिक फैक्टर्स ऑफ इकोसिस्टम, उसमें टेम्परेचर है, प्रेसिपिटेशन है, वाटर है, सॉइल है, लाइट इंटेंसिटी, लाइट ड्यूरेशन, ये सारे एबायोटिक फैक्टर्स इसमें कवर हो जाएंगे। पॉपुलेशन अट्रीब्यूट्स, पॉपुलेशन अट्रीब्यूट्स में हम नेटालिटी रेट, मोर्टालिटी रेट, इमिग्रेशन, एमिग्रेशन, ग्रोथ पैटर्न ऑफ पॉपुलेशन, ओके, डिक्लाइनिंग ग्रोथ, स्टेबल ग्रोथ, ओके, इंक्रीजिंग ग्रोथ, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। पिरामिड के जो क्वेश्चन है, एनर्जी पिरामिड, ओके, बायोमास पिरामिड, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं और वो अच्छे रहते हैं डील करने में, अच्छे से थोड़ा लॉजिक अप्लाई, अगर आप बिना पढ़े भी गए हैं ना तो कभी कभी ये टॉपिक आपको सिर्फ लॉजिक अप्लाई करोगे तब भी आंसर मिल सकता है। लेकिन अगेन ये भी वेरी वास्ट है इकोलॉजी, ओके, आपको एटलीस्ट लेटेस्ट जो इंफॉर्मेशन है ना हमारे कंट्री के रिगार्डिंग, या अगर नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे कोई ट्रीटी साइन हुए रिलेटेड टू एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी और कंजर्वेशन, वो आपको अच्छे से करना पड़ेगा। मतलब यू कैन से करंट अफेयर्स इसके रिलेटेड, वो भी एज वेल एज हमारे जो कंट्री के नेशनल पार्क्स है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, उसके बारे में, रामसर साइट्स है, उसके बारे में आपको, जैसे अभी इसी साल कुछ रामसर साइट्स ऐड हुए हैं नए, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी यहाँ से पूछे जाते हैं। आई होप आई एम नॉट गोइंग टू फास्ट। यूनिट 11, इवोल्यूशन एंड बिहेवियर, तो इसमें भी आपको जेनेटिक्स बाय पीयर्स हेल्प कर सकता है, क्योंकि बिहेवियर रिलेटेड जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन का पूरा एक अच्छा चैप्टर पीयर्स के अंदर दिया हुआ है, एज वेल एज जीमर करके जो एक बुक है वो भी आप यूज कर सकते हैं। एक टॉपिक ऑलरेडी आगे आ चुका है, पॉपुलेशन जेनेटिक्स, मतलब हार्डी वेनबर्ग वाला टॉपिक उसमें आ जाएगा। फिर स्पेशिएशन, तो स्पेशिएशन के रिलेटेड, ज्योग्राफिकल स्पेशिएशन, म्यूटेशनल स्पेशिएशन, ऐसे जो भी स्पेशिएशन के क्राइटेरिया है, और कौन सी स्पीशीज कहाँ से इमर्ज हुई, एडेप्टिव रेडिएशन यहाँ से पूछा जाता है, ओके, फिर कीन सिलेक्शन पूछा जाता है, एज वेल एज मॉलिकुलर फाइलोजेनी, ये एक टॉपिक यहाँ से पूछ सकते हैं। मॉलिकुलर फाइलोजेनी में फाइलोजेनेटिक ट्री एनालिसिस करना भी आपको पूछ सकते हैं। ऐसे जो टॉपिक्स है इसके ऊपर आपको इस यूनिट में डील करना रहेगा। यूनिट नंबर 12 वो अप्लाइड बायोलॉजी से डील करता है, और ये अप्लाइड बायोलॉजी बायोलॉजी के जो भी टॉपिक्स है ना उसमें आपको डील करना रहेगा जस्ट लाइक अ जनरल नॉलेज, मतलब आपको बायोलॉजी रिलेटेड रिसेंट अपडेट सारे पता होने चाहिए, बिकॉज यू आर गोइंग टू परस्यू योर कैरियर इन द बायोलॉजिकल साइंसेस, तो आपके पास करंट अफेयर्स होने चाहिए, उसका जनरल नॉलेज होना चाहिए। अब जैसे वर्ल्ड समिट कब हुई, अब ये प्रिपेयर करने का टॉपिक नहीं, ये याद होना चाहिए, या रियो डी जानेरो में कौन सी समिट है, उसको चेयर किसने किया, राइट, ये टॉपिक्स ऐसे हैं कि जिसको आपको आपको पता होना चाहिए। जिनेवा कन्वेंशन क्या है, ओके,
और उसके रिगार्डिंग अभी लेटेस्ट में जो कुछ चल रहा है अप्लाइड बायोलॉजी में वो टॉपिक्स है, ओके, टेक्निक्स एंड टूल्स कौन कौन से यूज हो रहे हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने रेफरेंस में लिखा हुआ है एनी रेफरेंस बुक ऑफ टूल्स एंड एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, यहाँ पे आपको यूज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि लेटेस्ट अपडेट्स जो है वो अप्लाइड बायोलॉजिकल साइंसेस में आते हो, ज्यादातर वो बायोटेक के अंडर टाइटल वो कवर होने वाला है, तो इसके ऊपर आपको थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। यहाँ पे भी मैं बताना चाहूंगा कि सब कुछ ऐसा नहीं होगा कि जो आपको आएगा ही, मतलब आप पिन पॉइंट आंसर दे सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन अगर आप अप टू डेट है इन योर सब्जेक्ट तो आप बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पे ज्यादातर पार्ट बी में क्वेश्चन से आने के चांसेस है, लेकिन पार्ट सी के जो क्वेश्चंस रहेंगे रिसर्च बेस्ड क्वेरीज में, उसमें इस टॉपिक का, इस यूनिट के नॉलेज का भी यूज होने वाला है, ओके? तो ये भी ध्यान में रखना। लास्ट यूनिट, यूनिट नंबर 13, मेथड्स इन बायोलॉजी। तो बहुत सारे एनालिटिकल टेक्निक्स हम रूटीन में यूज करते हैं, जैसे इलेक्ट्रोफोरेसिस है, HPLC है, मतलब क्रोमेटोग्राफी के टेक्निक्स है, ओके, इलेक्ट्रोफोरेसिस के टेक्निक्स है, रेडियोलॉजिकल टेक्निक्स है, ऐसे बहुत सारे टेक्निक्स हम रूटीन में रिसर्च में यूज करते हैं। तो CSIR ये भी देखना चाहता है कि आप उसमें कितना इन्वॉल्व है, आपको उसके बारे में कितना नॉलेज है। तो उसके लिए आपको हेल्प कर सकते हैं कुछ बुक्स उसमें। एक बुक है विल्सन एंड वॉकर, विच इज रिलेटेड टू एक्सपेरिमेंटल बायोकेमिस्ट्री, ये बुक का टाइटल ये है। और रॉडनी बॉयर जो है उस बुक का टाइटल है प्रैक्टिकल बायोकेमिस्ट्री। ये दोनों बुक आप यूज कर सकते हैं, ओके? तो ये बुक्स जो है ना, इसको अच्छे से प्रिपेयर करिए। ज्यादातर केस में आपको क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक्स में फोकस करना है, रेडियोलॉजिकल टेक्निक्स में, पर्टिकुलरली ऑटो रेडियोग्राफी और इलेक्ट्रोफोरेसिस के जो अलग अलग फंडा है, कौन सी इलेक्ट्रोफोरेटिक टेक्निक आप कब यूज कर सकते हैं, उसके बारे में आपको अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा। फिर दूसरा एक बुक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो और बुक्स मैंने लिखे हुए हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग करके एक बुक है, उसके ऑथर है रस्तोगी एन पाठक, ओके, बहुत बढ़िया बुक है, इजी गोइंग है, तो इसको भी आप टॉपिक देख के सिलेक्ट कर सकते हैं। और ऐसा ही एक बुक है प्रिंसिपल्स ऑफ जीन मैनिपुलेशन, ऑथर है ऑल्डन प्रिमरोज, इस बुक को भी आप यूज कर सकते हैं। मुझे ये बुक ज्यादा अच्छा इसलिए लगता है स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि एकदम इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है बुक, तो ये भी बढ़िया है, लेकिन अगर आप टाइम कंज्यूम नहीं करवाना चाहते, गो विद दिस रस्तोगियन पाठक। क्यूबी में जो मैंने पहले ही बताया था कि जो एनालिटिकल टाइप ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, पर्टिकुलरली एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन एंड ऑल दिस टाइप काइंड ऑफ क्वेश्चंस, या लेटेस्ट ऑटो इम्यून डिजीज उसके रिलेटेड, ऐसे जो भी एलाइजा टेक्निक्स है या बाकी ऐसे जो भी है, ओके, उसके लिए क्यूबी आपको देखना पड़ेगा, लेटेस्ट टेक्निक्स जो यूज होते हैं लैब में। और एक बुक है स्टेटिस्टिक के बारे में, क्योंकि स्टेटिस्टिक के अलावा तो रिसर्च भी जीरो है, तो ये आपका स्टेटिस्टिकल एप्टीट्यूड भी क्या है वो भी चेक करते हैं। तो स्टेटिस्टिक इन फार्मेसी करके एक अच्छी बुक है, बहुत पतली सी बुक है, और जितनी मैंने बुक्स बताए उस सब में सबसे छोटी बुक यही है। मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी अच्छे से देख लीजिए, रिग्रेशन एनालिसिस देख लीजिए, आप काई स्क्वायर टेस्ट देख लीजिए, स्टूडेंट टी टेस्ट देख लीजिए, इतना इनफ है, ओके? मुझे लगता है कि अगर स्टेटिस्टिकल एनालिसिस में अगर आप इतना कर लेंगे तो भी बढ़िया रहेगा, मतलब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और आपको कभी कभी इसमें से बेनिफिट भी हो जाता है, लेकिन फॉर्मूला सही होना चाहिए, ये जरूरी है। तीन पार्ट में आपका पेपर रहता है, पार्ट ए जिसमें कुल मिला के आपके क्वेश्चन 20 में से आपको 15 अटेम्प्ट करना है, 30 टोटल स्कोर है उसका, ये जनरल एप्टीट्यूड है, इसमें डिस्टेंस रिलेटेड, क्लॉक रिलेटेड, कैलेंडर रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं, और उसके साथ मतलब आप बोल सकते हैं इसमें मल्टीपल फ्लेवर्स आपको देखने मिलेंगे, कुछ क्वेश्चन बायोलॉजिकल साइंस के भी आएंगे, कुछ मैथमेटिकल साइंस के भी, कुछ फिजिक्स के भी आएंगे, मतलब ये 15 क्वेश्चन ऐसे आने वाले हैं जो एक जनरल नॉलेज, साइंस का जनरल नॉलेज आपका चेक करता है, ओके? इसी तरह से पार्ट बी जो है उसमें 35 क्वेश्चन आपको 50 में से अटेम्प्ट करना है, जिसके टोटल मार्क्स हो जाते हैं 70, ओके? ये आपका प्योर बायोलॉजी है, और
आपके फंडामेंटल्स अगर क्लियर है तो पार्ट बी में आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं, सॉरी। और पार्ट सी जो है ये सब चैलेंजिंग मानते हैं, इसमें क्वेश्चन कुल मिला के 75 आते हैं, अटेम्प आपको सिर्फ 25 ही करना है, इसका टोटल स्कोर है 100, मतलब एक क्वेश्चन के 4 मार्क्स यहाँ पे हो जाते हैं। तो चैलेंजिंग इसलिए लगता है सबको क्योंकि रिसर्च क्वेरीज यहाँ से पूछे गए हैं, और अगर आपका रिसर्च एप्टीट्यूड सही है तो आप इसका आंसर अच्छे से अच्छे से दे सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है अगर आपको CSIR क्वालिफाई करना है तो आपका टारगेट पॉइंट यही होना चाहिए, और मैंने भी यही किया था, मैंने फोकस इसको ही किया था क्योंकि ये बिग बकेट है, अगर इसमें आपने स्कोर कर लिया तो बाकी तो 15-20 अर्न करने और कुछ ज्यादा नहीं है। यहाँ 25 में से आपको चॉइस देखो कितना मिल रहा है, 3 टाइम्स चॉइस मिल रहा है, 75 क्वेश्चंस मिल रहे हैं, 25 ही अटेम्प्ट कर रहे हैं, ओके, मतलब एवरी थर्ड क्वेश्चन यू आर गोइंग टू अटेम्प्ट, एवरी थर्ड क्वेश्चन का मतलब ये हो गया आप आ जाते हैं आपका 1/3 ऑफ द सिलेबस, तो 13 यूनिट में से आपको 4 यूनिट भी अच्छे से पक्का पता है ना तो आप क्लियर कर सकते हैं। लेकिन ऐसा होता इसलिए नहीं है क्योंकि जरूरी नहीं कि क्वेश्चन वेटेज सभी यूनिट में से इक्वल होता है, अलग अलग होता है, इसीलिए मैंने उसको डबल अप करके रखा हुआ है कि आप कम से कम 8 यूनिट को अच्छे से टारगेट करिए। अगर आपने 8 यूनिट अच्छे से टारगेट किए तो हो सकता है आप उसमें कौन से यूनिट तो नहीं छोड़ने हैं, बायोकेमिस्ट्री वाला यूनिट मत छोड़ो, सेल बायोलॉजी, मॉलिकुलर बायोलॉजी, इम्यूनोलॉजी, सेल कम्युनिकेशन, ये जो है, और मेथड्स इन बायोलॉजी, ये 6 यूनिट तो सबके लिए कॉमन हो जाते हैं, इसको तो कभी मत भूलो क्योंकि ये ऐसे हैं जहां से पार्ट सी में सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, यहाँ इन सभी यूनिट को कंपाइल करके कंबाइन करके एक क्वेश्चन निकलता है, ओके, सभी नॉलेज को कंप्राइज करके पूरा एक क्वेश्चन बनाते हैं। तो अगर ये हो जाएगा तो आपको ज्यादा से ज्यादा स्कोर यहाँ से मिल सकता है। अगर किसी स्टूडेंट ने 100 में से यहाँ मैं बोलूंगा 60 भी गेन कर लिए, ओनली 60, तो बाकी जो है ना बाकी 100 में से आराम से आपके 40 मार्क तो आ ही सकते हैं आउट ऑफ 100, और चाहिए कितने, अराउंड कट ऑफ रहता है 90 लेक्चरशिप के लिए, JRF के लिए उससे 20-30 मार्क्स प्लस रहता है, मतलब यू कैन अज्यूम नियर अबाउट 110-120 ये रहता है। अगर JRF चाहिए आप तो 120 से प्लस, तो अगर आपका ये सही हो गया, अगर आप यहाँ 60 ला सकते तो बताए आप यहाँ पे 60 क्यों नहीं ला सकते, ये क्वेश्चन होना चाहिए। तो 60+60 120 डायरेक्टली यू विल बी इन द कैटेगरी ऑफ JRF, ओके, तो ये पॉसिबिलिटी है, ओके, आपको कुल मिला के इतने ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके 200 मार्क्स गेन करने हैं, और अगर स्मार्टली अगर आपने कर दिया तो यू कैन इजीली गेन इट। पार्ट ए में मैंने पहले ही बताया तो 3-4 क्वेश्चन आपके लाइफ साइंस से आ जाते हैं, टाइम, कैलेंडर, स्पीड, डिस्टेंस, डायरेक्शन, डॉपलर इफेक्ट, रेडियो एक्टिविटी, हाफ लाइफ, हाफ टाइम, प्रोबेबिलिटी, ऑड वन आउट, सीरीज क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चन आपको वहां से मिलेंगे। तो ये तो कोई भी आर्ट्स का स्टूडेंट भी गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर करता ही है, हम तो साइंस के स्टूडेंट्स हैं और उसमें भी मास्टर डिग्री वाले हैं, तो इतना तो हम इजीली कर सकते हैं। तो 15 क्वेश्चन तो वो सही किसी भी तरह से करना है, एटलीस्ट 10 तो होने ही चाहिए, तो 20 मार्क्स तो आपको वहां से ही निकल गए, ओके, और बाकी आपको वेट करना है ओनली फॉर 80 आउट ऑफ यू कैन से 170। अब 170 में 80 लाना कोई टफ बात नहीं है, जो भी पढ़ रहे हैं आप उसमें क्रॉस चेक करिए, क्वेश्चन को क्रॉस चेक करिए। बहुत बार होता है, जो मुझे ये पता चलता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो दिखता है वो होता नहीं है बहुत बार, इसलिए क्वेश्चन होता है से फॉर एग्जाम्पल कि विच ऑफ द फॉलोइंग हार्मोन इज रिलेटेड विद द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क इन मैमल्स, तो वहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, प्रोलैक्टिन भी होता है और ऑक्सीटोसिन भी होता है, तो बहुत बार स्टूडेंट यहाँ पे ऑक्सीटोसिन करके आते हैं, प्रोडक्शन मतलब क्या, मिल्क प्रोडक्शन होके बाहर दिखना चाहिए उसको प्रोडक्शन नहीं है, मेमरी ग्लैंड में प्रोडक्शन हुआ कि नहीं, दैट इज द ड्यूटी ऑफ प्रोलैक्टिन, तो फंस जाते हैं कि नहीं नहीं बुक में तो सिंथेसिस वर्ड यूज किया था, सिंथेसिस अलग है प्रोडक्शन, नहीं ऐसा नहीं है। तो
क्रॉस चेक करो हर बार क्वेश्चन को, तो जो सस्ता लगता है वो सबसे महंगा हो जाता है कभी कभी हमारे लिए। इसी तरह से बहुत बार कुछ क्वेश्चंस में आपको रिवर्स लॉजिक भी अप्लाई करना पड़ता है। ये रिवर्स लॉजिक क्या है? ऑप्शंस देख के क्वेश्चन को देखना। सभी क्वेश्चन में सही नहीं बैठेगा, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जहां पे क्वेश्चन बहुत बड़ा है, 3-4 लाइन का क्वेश्चन है और वर्ड वन वर्ड आंसर है, आप देखो कि सही में वो है कि नहीं है। तो रिवर्स लॉजिक आपको पार्ट बी के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। ओके, पार्ट सी के लिए मैंने पहले लिख दिया है, आप क्या करना है, ऑप्शंस को पहले पढ़िए। ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ, पार्ट सी में बहुत बार ऐसा होता है कि पैराग्राफ के जितने बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं, हाफ हाफ पेज के, जब प्रिंटेबल पेपर आता था हाफ पेज के तो क्वेश्चन आते थे, सभी नहीं लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे हुआ करते थे। अब वो स्टार्ट होता है जेनेटिक्स से, सपोज कि भाई ऐसे ऐसे कुछ जीन्स है, और क्वेश्चन मार्क आता है कि विच जीन इज रिलेटेड विद द डेवलपमेंट ऑफ विंग्स इन दिस पर्टिकुलर बर्ड। अब जब हमने क्वेश्चन का फर्स्ट लाइन पढ़ा था तो ऐसा लगा कि इट इज डीलिंग विद जेनेटिक्स। जब वो स्टूडेंट आगे पढ़ रहा है और वो जूलॉजी का है, उसमें बर्ड का नाम आ गया, तो उसको लगता है नहीं नहीं ये तो बर्ड का है और इस बर्ड के बारे में तो मैं अच्छे से जानता हूँ। वो पूरा पैराग्राफ पढ़ता है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आके अटकता है डेवलपमेंटल बायोलॉजी पे, जो उसका स्ट्रेंथ है ही नहीं। तो अगर कभी कभी ऐसा बड़ा क्वेश्चन आपको दिखता है तो आपको ऑप्शंस पहले देख लेने चाहिए, ऑप्शन देख के पता चल जाएगा कि इसका क्वेश्चन किसके लिए है, टाइम वेस्ट नहीं होगा, ये भी इम्पोर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सिलेक्ट क्वेश्चन बेस्ड ऑन योर स्ट्रेंथ, ओके, आपने जो अच्छे से प्रिपेयर किया है उसी क्वेश्चंस को सिलेक्ट करो पार्ट सी में, क्योंकि चॉइस बहुत ज्यादा है आपके पास। डोंट टेक रिस्क इफ यू डोंट नो एट ऑल, अगर आपको पता ही नहीं है तो उसमें बैट लगाने की कोई जरूरत नहीं है, एक्सेप्ट कि आपको नहीं आता है। सिलेक्ट 8 यूनिट्स फॉर दिस सेक्शन, अगर इसके लिए सिलेक्ट कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली पार्ट बी के लिए यही 8 यूनिट आपके बहुत इजी गोइंग हो जाएंगे। कौन कौन से यूनिट पे फोकस करना है पार्ट सी के लिए मैंने पहले ही बता दिया था, यूनिट नंबर 1, 2, 3, 4, 8 and 10, इसके ऊपर सबसे ज्यादा आपको फोकस करना है। थोड़ा बहुत नॉलेज इसमें 13th यूनिट का भी जाएगा, क्योंकि अगर क्वेश्चंस रिसर्च क्वेरीज के आएंगे तो वो नॉलेज भी यहाँ पे ऐड होगा। ये तो पार्ट सी के लिए आपको इस तरह से प्रिपेयर करना पड़ेगा। लास्ट लाइंस कंक्लूडिंग रिमार्क्स में दे रहा हूं, देयर इज नो शॉर्टकट फॉर सीएसआईआर नेट, थरो रीडिंग फ्रॉम रेफरेंस बुक, प्रिपेयर फैक्ट शीट्स, चैलेंज ईच क्वेश्चन, ईच ऑप्शन ड्यूरिंग योर मॉक टेस्ट, डोंट गेट हैप्पी ऑन गेटिंग करेक्ट आंसर ड्यूरिंग मॉक टेस्ट बट थिंक अबाउट अदर थ्री एंड फाइंड देयर रिलेवेंस। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम करने के लिए, फोर्थ पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। एक एमसीक्यू एक्चुअली एक एमसीक्यू नहीं है डियर फ्रेंड्स, ये चार एमसीक्यू है, क्योंकि आपका जो एमसीक्यू जिसके ऊपर क्वेश्चन मार्क बना है उसका तो एक आंसर है, लेकिन बाकी तीन तो किसी ना किसी क्वेश्चन के आंसर है ही। तो जब भी आप टेस्ट दे रहे हैं ना प्रिपरेशन के लिए, तो वो तीन ऑप्शन के आंसर तो आपको दिए हुए हैं, लेकिन उसके क्वेश्चन उसी रिलेवेंस में क्या बन सकता है, ऐसा आपको सोचना पड़ेगा। तो ऑटोमेटिकली आप सॉल्व तो एक क्वेश्चन कर रहे हैं लेकिन तीन क्वेश्चन और जनरेट कर रहे हैं, और वो तीन हमेशा आपको याद रहेगा, ये पक्का है। नो रेडी रेकनर विल हेल्प यू, बहुत सारे मार्केट में ऐसे बुक लॉन्च होते हैं, मुझे भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप क्यों नहीं लिखते नेट के बारे में, तो उसका कोई रेडी रेकनर अवेलेबल नहीं है, कोई उसके बारे में आपको हेल्प नहीं कर सकता है। स्टडी मटेरियल्स है कि बहुत सारे चलते भी है मार्केट में, लेकिन रेफरेंस मस्ट है, फिर बाद में आप उनको पढ़ो उससे कोई इशू नहीं है, पढ़ो लेकिन रेफरेंस तो पहले एक बार आपको सॉल्व करना पड़ेगा। सॉल्व एज मेनी एज पार्ट सी प्रॉब्लम्स फ्रॉम डिफरेंट यूनिट्स, ऐसे लर्निंगर में आपको मिल जाएंगे, पीयर्स में मिल जाएंगे, और अब तो ऑनलाइन भी बहुत सारे ऐसे अवेलेबल है। एंड डू योर ओन स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी थ्रेट, आपके स्ट्रेंथ के यूनिट कौन कौन से है, आपके वीकनेस के यूनिट कौन कौन से है, टॉपिक कौन कौन से है, आपकी अपॉर्चुनिटी क्या है, मतलब आपने एक अच्छा टॉपिक प्रिपेयर किया था और वो आपको पार्ट बी में पार्ट सी में दिख गया, दैट इज योर अपॉर्चुनिटी थ्रेट। जो क्वेश्चन आपको ठीक से समझ में नहीं आ रहा है, भले आप पढ़ के आए हैं, तो उसको अटेम्प्ट मत करो, कि अगर अटेम्प्ट करोगे तो फिर आप फंस जाओगे, आपके डायरेक्टली मार्क्स कट होने वाला है। ओके, तो आपका खुद का ये मॉक टेस्ट में स्वॉट एनालिसिस भी आपको करके रखना पड़ेगा।
Fine. So with this concluding remarks, I am ending over here. Reena ma'am and NK sir, please. Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. Anybody have any questions? One message from Sardanand Tyagi. Excellent talk, all units. Very well explained. Reference to chapter, reference to exam paper. All was wonderful explained. Okay, I think no one has no question. If they are interested, then we will contact you direct to you. And one more thing. We are honorably welcome Dr. Kuldeep Rohana as a life member of the Bagh. You have no need to pay the membership or any registration fees. We invite from my EC and from Bagh to join and welcome as a life member of Bagh. I'd like to invite Dr. Dharmendra Shah from MS University and Bagh EC members. For what of thanks? Please, sir, welcome. Thank you, NK sir. Okay, we heartily welcome Dr. Rohana to the Bagh family, and we are very happy to have you as one of our life members. Okay, at the onset, you know, I'd like to congratulate Dr. Rohana for a very lucid talk. He has explained the nuisance and the very fine points when you look at clearing CSIR net. And some of the things that the students can actually look at is, you know, you need very good reference books. You need to be very particular about reading questions correctly and prioritize your topics. Don't answer anything. These are the three points, very good takeaways from Dr. Kuldeep Luhana's talk. Okay, we were very happy. It was a very good talk, Dr. Luhana. Thank you, sir. And we'd like to thank you for, helping Bagh organize this and also helping all the students in the preparations that they are up to for the forthcoming UGC CSIR NET examination. I would also like to thank Dr. N.K. Patel, for basically facilitating, the interactions between Kuldeep sir and all these speakers, because of which we are able to actually interact with a large number of biology or botany faculty from across the state. I'd like to thank all the students, for basically be participating in this lecture. It's because without this lecture wouldn't have been possible. I'd like to thank all the members of the Bagh family for being here. Okay, and I'd also like to thank Dr. Reena for the very good introduction that we had for Dr. Luhana. Okay, thank you very much, everybody. And I expect all of you to be there when we have our next round of lectures. Thank you very much. Thank you, Dharmendra Bhai, Reena Ben, Dr. Kuldeep Luhana, and all my members, Dr. Jadeja sir, Zanjaria sir. And now again, we meet on 31st March with new speakers and with new topics. Tomorrow or next day, I will share with the new topic and new speakers. Thank you all of you. Thank all audience and members and our respected speakers. Thank you all of you.